मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में जहरीले कप सिरप पीने से बच्चों की मौत के मामले में डॉक्टर प्रवीण सोनी को निलंबित कर दिया गया था और गिरफ्तारी का विरोध छतरपुर में देखा जा रहा है। छतरपुर के जिला अस्पताल के डॉक्टर ने विरोध करते हुए यहां पे काली पट्टी बांधकर काम शुरू कर दिया। विरोध करते हुए जिला अस्पताल के सभी डॉक्टर का कहना है कि इसमें डॉक्टर की कोई गलती नहीं है और ऐसे में डॉक्टर पर कार्रवाई करना उचित नहीं। सभी चिकित्सक आज काली पट्टी बांध करके अपना कार्य कर रहे हैं। ये हमारा विरोध प्रदर्शन है क्योंकि विगत पिछले दिनों में डॉक्टर प्रवीण सोनी छिंदवाड़ा में पदस्थ जो चिकित्सक हैं उन्हें आनन फानन में पुलिस द्वारा गिरफ्तार किया गया है। ये मामला जो गिरफ्तारी का था, ये डॉक्टर के विरुद्ध जो कार्रवाई की गई है ये बिल्कुल सही नहीं है क्योंकि डॉक्टर का काम दवाई लिखना है, ना कि उसके केमिकल को परीक्षण करना है। अतः यह कार्रवाई की हम लोग निंदा करते हैं और इसी के विरोध में डॉक्टर का समर्थन करते हुए हम अपना विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। हम सभी डॉक्टर्स आज काली पट्टी बांध के जो डॉक्टर प्रवीण सोनी के साथ हुआ है उसका विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। इसकी जिम्मेदार डॉक्टर कभी नहीं हो सकता, इसकी जिम्मेदार जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है वही होगी। चन्नूलाल का प्रतिष्ठान कलश ट्रेडर्स कॉलेज तिराहा छतरपुर लेकर आया है सागर संभाग का पहला हाईटेक मॉड्यूलर किचन डिजाइन, जो कि आधुनिक मशीनों द्वारा की जाती है, जिसमें आपका किचन बनेगा बेहद खूबसूरत। घर के ओपन एरिया में स्टील, लोहे, WPC प्लाई एवं ACP सीट कटिंग के अलावा सभी प्रकार की CNC कटिंग हाईटेक मशीनों द्वारा की जाती है। इसके साथ ही अब घर के भारी दरवाजे भूल जाएं और लोहे एवं स्टील डिज़ाइन से हल्के एवं हाईटेक दरवाजे हम लगाते हैं। घर की इंटीरियर डिज़ाइन में उपयोग होने वाली हर एक सामग्री हमारे यहाँ बनाई जाती है, जो कि छतरपुर जिला ही नहीं बल्कि पूरे सागर संभाग में एकमात्र है। तो देर किस बात की, अपने घर को खूबसूरत बनाने के लिए आज ही हाईटेक डिज़ाइन देखने एवं पसंद करने के लिए संपर्क करें। कलश ट्रेडर्स कॉलेज तिराहा छतरपुर। हमसे फ़ोन पर संपर्क भी स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर किया जा सकता है। मांग तो कुछ नहीं, बस यही है कि अभी जो डॉक्टर सोनी के साथ छिंदवाड़ा में जो गलत हुआ है, एक्चुअली वो तो दवा लिख दिया है लेकिन जो कंपनी है उस पर कार्रवाई होना चाहिए थी। वहाँ के ड्रग इंस्पेक्टर जिन्होंने दवा चेक नहीं की, सर्टिफाइड कर दी, उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। डॉक्टर का काम दवा लिखना होता है, डॉक्टर ने दवा लिखी है लेकिन उन पर ये कार्रवाई नहीं होना चाहिए, उनको निलंबित नहीं करना चाहिए। इस विरोध में हम लोगों ने ये काली पट्टी ये जो छिंदवाड़ा में घटना हुई है डॉक्टर प्रवीण सोनी के साथ, जो कि पीडियाट्रिशियन है, और उनको ये कोल्ड ड्रिप्स कफ सिरप लिखने के लिए गिरफ्तार किया गया है और उन्हें जो बच्चों की मौत हुई है उसके लिए ज़िम्मेदार माना जा रहा है। तो ये सरासर डॉक्टर्स के साथ नाइंसाफ़ी है और हम इसी घटना का विरोध करते हैं। इसके लिए दवा कंपनी ज़िम्मेदार हो सकती हैं और कोई ज़िम्मेदार हो सकता है, लेकिन डॉक्टर कभी भी ज़िम्मेदार नहीं हो सकते। डॉक्टर ने यह भी कहा कि केवल दवाएं लिखना डॉक्टर का काम होता है, दवा बनाना डॉक्टर का काम नहीं। जिस कंपनी द्वारा दवाई बनाई जाती है उस पर कार्रवाई होनी चाहिए, ना कि डॉक्टर पर। इन तमाम चीज़ों को लेकर स्थानीय छतरपुर के जो डॉक्टर हैं, इन्होंने विरोध करते हुए काली पट्टी बांधकर विरोध दर्ज कराया है। इसके साथ ही डॉक्टर प्रवीण सोनी पर जो कार्रवाई की गई है, इसका विरोध लगातार मध्य प्रदेश के कई जिलों में देखा जा रहा है। इसी तरीके से छतरपुर में भी विरोध दर्ज कराया गया। वी न्यूज़ के लिए छतरपुर से पवन विदुआ की रिपोर्ट।